मैं पहाड़ों की सांस हूँ, हर मंदिर हर चोटी को छूती हूँ। जो मन से पुकारता है उसकी आवाज मैं ऊपर तक ले जाती हूँ। यहाँ हर झोंका एक आशीर्वाद हर है। हवा के साथ लहराता हूँ, मेरी हर फड़फड़ाहट में मंत्र छिपे हैं। दूर तक संदेश ले जाता हूँ। यहाँ विश्वास कभी रुकता नहीं। हर कदम जो मुझ पर पड़ता है एक कहानी छोड़ जाता है। थकान, उम्मीद, दर्द सब महसूस करता हूँ। मैं रास्ता नहीं, विश्वास की परीक्षा हूँ। मैंने वर्षों की तपस्या देखी है, खामोशी में भी आवाज होती है। जो खुद को जीत लेता है वही यहाँ सच में पहुंचता है।